37th. E Limited engaged in manufacturing of 3 products in its factory. The following estimates are prepared for a year. There are 3 products A, B and C. For all the 3 products, you have been given the quantity of sales, the selling price per unit, direct material per unit, direct wages per unit at rupees 2 per hour. Wage rate is 2 per hour. So we can find out number of hours for each and every product. Variable overheads per unit, fixed overheads per unit and profit or loss. So profit and loss has been calculated using or including fixed overheads in the computation. Fixed overheads ko consider karke profit ya loss per unit nikala hai. Whereas we know that fixed overheads is common for all the 3 products. It's not product specific. To hume usko consider bhi nahi karna chahiye tha. Next, after the finalization of the above manufacturing schedule, it is observed that presently only 80% capacity is being utilized by these 3 products. So right now they are having a 20% spare capacity. The production activities are made at the same platform and it may be interchangeable among products according to requirement. So we have the same production facilities, activities, and in the same activities or facilities we can produce all the 3 products. They are exchangeable. Matlab aap A ka production kam karke B ka production bhi bada sakte ho, B ka kam karke C ka bhi bada sakte ho. Then, in order to improve the profitability of the company, the following 3 proposals are put for consideration. First, discontinue product A and capacity released may be used for either product B or C or equally shared. They are talking about only the capacity released, not the capacity which is already spare. They are saying that you should discontinue product A. And whatever the capacity is released because of discontinuing A, matlab A mein abhi jitne ghante lagte the, wo ab free ho gaye aapke. That has been released. That will be shared either, that will be used either to produce entirely product B or to produce entirely product C or share it equally between B and C. Half half kar do usko. Jo spare hai 20%, uske bare mein nahi bol rahe hain. जो रिलीज होगी कैपेसिटी उसके बारे में बोला गया है. द फिक्स कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट ए इज अवॉइडेबल. फिक्स कॉस्ट भी अवॉइड हो जाएगा अगर आप ए नहीं बनाओगे. सो यू विल बी एबल टू अवॉइड द फिक्स कॉस्ट. दैट मींस द फिक्स कॉस्ट ओवर हियर इज एक्चुअली प्रोडक्ट स्पेसिफिक. अगर ए बनाते हो तो ये कॉस्ट लगेगा. ए नहीं बनाओगे तो यू विल बी एबल टू अवॉइड दिस फिक्स कॉस्ट. Expected changes in material cost and selling price subject to the utilization of product A's capacity are as under. Product B, material cost increased by 10% and selling price reduced by 2%. Product C, material cost increased by 5% and selling price reduced by 5%. Bola gaya hai, material cost or selling price mein there will be certain changes based on aap jo A se capacity release hui hai use kis product ke liye use kar rahe ho. So if you are using it to manufacture B, B ka material cost badh jayega, whereas selling price reduce ho jayega. If you are using it for manufacture of C, C ka material cost badh jayega aur selling price kam ho jayega. Jis bhi product ki aap quantity increase kar rahe ho, us product mein ye change hoga. Then second proposal. Discontinue product A and divert the capacity so released and the idle capacity to produce a new product D for meeting export demand whose per unit cost data are as follows. Abhi bola hai again you discontinue A and again the capacity so released but uske saath mein likha hai idle capacity. Jo A ko discontinue karke release hui plus jo already spare hai, jo already idle hai 20%. Ab dono ko mila ke ye baat ki gayi hai. This total capacity will now be used to produce a new product which will be D. Chautha ek product aap banao. Iska cost data mein diya hua hai. Selling price will be 60, direct material will be 28. Wages at 3 rupees per hour. D banane ke liye your wage rate comes out to be 3 rupees per hour. And you will be paying 12 rupees. Matlab you will take 4 hours to produce 1 unit of D. Variable overheads,
फिक्स्ड कॉस्ट, तो फिक्स कॉस्ट भी कुछ लग रहा है, अगर आप डी बनाते हो तो डी से रिलेटेड आपका स्पेशल कुछ फिक्स कॉस्ट आ जाएगा. दिस इज द सेकेंड प्रपोजल. थर्ड प्रपोजल, प्रोडक्ट्स ए बी एंड सी आर कंटिन्यूअसली रन एंड हायर आउट द आइडल कैपेसिटी फिक्सिंग अ प्राइस इन सच अ वे दैट द सेम रेट ऑफ प्रॉफिट पर डायरेक्ट लेबर आर इज ऑब्टेन्ड एज इन द ओरिजिनल बजट एस्टिमेट्स. अब बोला गया है ए बी और सी तीनों को आप कंटिन्यू करते रहो एज इट इज, डू नॉट डिसकंटिन्यू एनी प्रोडक्ट, जो जैसा चल रहा है वैसा ही चलने दो. जो आइडल कैपेसिटी है 20% की, जो स्पेयर कैपेसिटी है, आप सिर्फ उसको हायर पे दे दो, रेंट आउट कर दो उस कैपेसिटी को, सच दैट इट विल गिव यू अ प्रॉफिट पर आर इक्वल टू व्हाट यू आर एक्चुअली अर्निंग राइट नाउ. जो आपका ओरिजिनल बजट है उसमें कितना प्रॉफिट पर आर आता है, उतना ही प्रॉफिट पर आर आप उस आइडल कैपेसिटी से भी रिकवर कर सकते हो. Required, prepare a statement of profitability of product A, B and C in existing situation. Present situation का हमें बताना है कितनी profitability है. Evaluate the above proposals independently and calculate the overall profitability of the company under each proposal. जो तीनों proposal दिए हैं उन तीनों को एक एक करके हमें evaluate करना है और overall profitability हमें निकालनी है. In each of these proposals, what proposal should be accepted if the company wants to maximize the profits? Then, जो भी आपने evaluation किया है, उसके basis पे the one which is giving you maximum profit, we are going to select that. Okay? सबसे पहले तो हमें present situation का profitability statement बनाना है. प्रेजेंट सिचुएशन में वी आर प्रोड्यूसिंग ऑल द थ्री प्रोडक्ट्स ए बी एंड सी. हमें दिया हुआ है सेलिंग प्राइस पर यूनिट, इट्स 40, 75, 85 माइनस वेरिएबल कॉस्ट पर यूनिट जिसमें होगा हमारा मटेरियल कॉस्ट 10, 14, 18 देन वील हैव लेबर और वेजेस 8, 12, 10 वेरिएबल ओवरहेड्स 8, 9 and 10 दिस विल गिव अस कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट 14, 47. These are the contributions per unit. Multiplying them with the quantity, that is 10,000, 25,000 and 20,000, we'll get total contribution 1,40,000, 10 lakhs and 9,40,000 minus fixed cost or fixed overheads. Fixed overheads आपको per unit के terms में निकाल के दिए हैं. And the capacity which is given over here, the quantity, this is the normal capacity. We are operating normally at 80% and we are producing this much units. सो नॉर्मल कैपेसिटी के बेसिस पर ही हम टोटल फिक्स कॉस्ट फाइंड आउट करते हैं. सो वील हैव 16 × 10,000 1,60,000 18 × 25,000 विल बी 4,50,000 and 20 × 20,000 4 lakh. This will give us profit.
So we'll have a loss of 20,000 for A, 5,50,000 ka profit for B, and 5,40,000 profit for C. Fixed cost is not absorbed on 100% capacity, it's absorbed on normal capacity. So even pehle bhi maine example diya hai, if this space is, suppose it has a capacity of 50 students, but I know only 10 students will come, to total yahan ka jo bhi rent hai wo main 50 students pe to nahi charge kar sakti, mujhe maloom hai 10 hi aayenge, to absorption rate hi main 10 ke hisab se nikalungi normal capacity. Normally they are producing 80% present in the present scenario. तो मतलब हम रेट भी उसके हिसाब से ही निकालते होंगे. हाँ ओवरऑल बनाते हैं. हाँ बट नीचे दिया हुआ है ना आपको दैट दिस ए वाले पॉइंट में दिया है द फिक्स कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट ए इज अवॉइडेबल. इसका मतलब अगर आप ए नहीं बनाते हो तो आप उसका फिक्स कॉस्ट बचा लोगे. दैट मीन्स इट्स डायरेक्टली रिलेटेड टू ए ओनली, इट्स नॉट फॉर ओवरऑल. ऐसा नहीं है कि वो टोटल है उसमें से हमने बांट दिया. वन सिचुएशन है इसकी ओवरऑल कंपनी का फिक्स कॉस्ट है, हमने प्रोडक्ट पे चार्ज कर दिया, तब हम ओवरऑल बेसिस पे ले लेते हैं. यहां पर क्या हो रहा है, आपको दिया गया है ए का फिक्स कॉस्ट अवॉइडेबल है, फिर नीचे आपको डी के लिए अलग से एक फिक्स कॉस्ट दिया हुआ है. दैट मीन्स ये जो फिक्स कॉस्ट हो रहे हैं ये प्रोडक्ट के हिसाब से हो रहे हैं, जो प्रोडक्ट आप बना रहे हो उस पर अलग से फिक्स कॉस्ट लग रहे हैं. ओके नाउ कम टू सेकेंड. सेकेंड में नाउ वी हैव टू इवैल्यूएट ईच एंड एवरी ऑल्टरनेटिव. पहला ऑल्टरनेटिव बोलता है आप प्रोडक्ट ए को डिसकंटिन्यू कर दो एंड इंस्टेड ऑफ प्रोडक्शन ऑफ प्रोडक्ट ए आप जो भी कैपेसिटी उसकी रिलीज होती है उससे बी और सी का प्रोडक्शन करो. अगेन इसमें भी तीन ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, या तो आप पूरा बी का प्रोडक्शन करो, या फिर आप पूरा सी का प्रोडक्शन करो, या फिर उस कैपेसिटी को आप बी और सी के बीच में इक्वली डिवाइड कर लो. तो सबसे पहले तो हमें यह निकालना पड़ेगा कि ए से कैपेसिटी कितनी रिलीज होती है. दैट कैपेसिटी रिलीज वी विल अप्लाई फर्स्ट एट बी, देन एट सी, एंड देन इक्वली फॉर बी एंड सी. तो फर्स्ट ऑल्टरनेटिव के अंदर ही हमारे पास तीन ऑल्टरनेटिव्स हैं जिनकी हमें वर्किंग करनी है. ओके पहले तो निकालें ए से कितनी कैपेसिटी हमें रिलीज होती है. सो हम कैलकुलेट कर सकते हैं, हमें दिया हुआ है वेजेस कॉस्ट फॉर ए बी एंड सी, तीनों का वेजेस कॉस्ट दिया हुआ है पर यूनिट 8, 12 and 10, where the wage rate is 2 rupees per hour. So we can find out number of hours per unit. A ke ho jayenge 4, B ke 6 and C ke 5. These much hours are consumed for production of one unit. Ab agar hum A ka production discontinue kare, that means 10,000 units ab hum A ke nahi bana rahe. A ka ek unit banane mein hume lag rahe the 4 hours. So 10,000 यूनिट्स नहीं बना के हमने 40,000 आज की कैपेसिटी रिलीज कर ली. 40,000 आज की कैपेसिटी रिलीज हो गई. दीज 40,000 आज कैन बी अप्लाइड टू प्रोडक्शन ऑफ बी, और इट कैन बी अप्लाइड टू प्रोडक्शन ऑफ सी, और इट कैन बी डिवाइडेड एज 20,000 फॉर बी एंड 20,000 फॉर सी. समझ में आया? सो वी हैव इन द फर्स्ट ऑल्टरनेटिव ओनली वी हैव थ्री ऑल्टरनेटिव्स. या तो हम केवल बी में ही अलॉट करें, या फिर हम केवल सी में अलॉट करें, या फिर हम बी एंड सी दोनों में इक्वली इसको डिवाइड कर लें. अब बोला गया है आपको
जिस भी प्रोडक्ट पे आप ये एक्स्ट्रा कैपेसिटी यूज करोगे उसका मटेरियल कॉस्ट एज वेल एज उसका सेलिंग प्राइस चेंज हो रहा है. फॉर वट एवर प्रोडक्ट यू आर यूजिंग उसका मटेरियल कॉस्ट और सेलिंग प्राइस चेंज हो रहा है. एक बार फिर से हम फर्स्ट वाला पॉइंट ए पॉइंट पढ़ते हैं. डिसकंटिन्यू प्रोडक्ट ए एंड कैपेसिटी रिलीज मे बी यूज फॉर ईदर प्रोडक्ट बी और सी और शेयर्ड इक्वली. द फिक्स कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट ए इज अवॉइडेबल. ए का जो फिक्स कॉस्ट लग रहा था अब वो नहीं लगेगा. एक्सपेक्टेड चेंजेस इन मटीरियल कॉस्ट एंड सेलिंग प्राइस सब्जेक्ट टू यूटिलाइजेशन ऑफ प्रोडक्ट एज कैपेसिटी आर एज अंडर. प्रोडक्ट ए की कैपेसिटी जिस भी प्रोडक्ट के लिए यूज होगी उसमें ये चेंजेस होंगे. बी में यूज होगी तो उसका मटीरियल कॉस्ट 10% से बढ़ेगा, सेलिंग प्राइस 2% से रिड्यूस होगा. सी में यूज करोगे तो मटीरियल कॉस्ट उसका 5% से बढ़ेगा और उसका सेलिंग प्राइस 5% से रिड्यूस हो जाएगा. नाउ इफ वी आर यूटिलाइजिंग द एंटायर 40,000 फॉर प्रोडक्शन ऑफ बी तो हम बी के कितने यूनिट्स बना सकते हैं. एडिशनल क्वांटिटी प्रोड्यूस्ड. बी का एक यूनिट बनाने में हमें लगते हैं 6 आवर्स. बी का एक यूनिट बनाने में 6 घंटे लगते हैं. तो 40,000 आवर्स में हम कितने यूनिट्स बी के बना सकते हैं. 6667 6666 या 6667 इतने यूनिट्स हम बना पाएंगे एडिशनल ऑफ बी. अगर हम पूरी की पूरी कैपेसिटी सी के ऊपर यूज कर लें, पूरे 40,000 आवर्स में हम सी बनाए तो सी का एक यूनिट बनाने में 5 आवर्स लगते हैं. दैट मीन्स 40,000 आवर्स में वी विल मेक 8,000 यूनिट्स. 40,000 आवर्स रिलीज्ड. और अगर इसको हम बांट लें 20,000 20,000 तो 20,000 आवर्स में बी के बनेंगे 3333 यूनिट्स और सी के बनेंगे 4,000 यूनिट्स. नाउ द फर्स्ट ऑप्शन. फर्स्ट ऑप्शन जब हम केवल बी में पूरा 40,000 आवर्स अलोकेट कर रहे हैं तो सी में कोई चेंज नहीं होगा. सी का प्रोडक्शन सी का प्रॉफिट वो एज इट इज ही रहेगा जो हमने ऑलरेडी यहां पर कैलकुलेट किया है. सी से हमें इतना ही प्रॉफिट मिलेगा 5,40,000. देर विल बी ओनली चेंजेस इन प्रोडक्ट बी. प्रोडक्ट बी का सेलिंग प्राइस भी चेंज हो रहा है, मटीरियल कॉस्ट भी चेंज हो रहा है तो कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट चेंज हो जाएगा. उससे टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन चेंज होगा, उससे प्रॉफिट चेंज हो जाएगा. सो वी विल हैव एज वेल एज क्वांटिटी भी चेंज हो रही है. क्वांटिटी में भी चेंज है, सेलिंग प्राइस में भी चेंज है, मटेरियल में भी चेंज है. बी की प्रॉफिटेबिलिटी चेंज हो जाएगी बट सी के लिए वील हैव द सेम प्रॉफिट. हमारे पास इतना ही प्रॉफिट रहेगा. ओके तो हम केवल बी का प्रॉफिट कैलकुलेट करते हैं. अगर हम पूरा का पूरा बी में अप्लाई कर दें तो बी में कितना रिवाइज्ड प्रॉफिट हम अर्न करेंगे उसमें लास्ट में सीधा ये ऐड कर देंगे तो भी हमारा काम चल जाएगा. अगेन एंड अगेन हम बी का भी फाइंड करें सी का भी फाइंड करें वैसा नहीं करते. यहां पर सिर्फ बी में चेंज है सिर्फ बी का कैलकुलेट करके लास्ट में सी का ऐड कर देंगे. यहां पर सिर्फ सी में चेंज है तो सिर्फ सी का कैलकुलेट करके लास्ट में बी का ऐड कर देंगे. इधर दोनों में चेंजेस होगा तो दोनों का ही हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा. ओके सो लेट्स फाइंड आउट रिवाइज्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट फॉर बी और सी विच एवर हैज अ रिविजन. जिसमें भी चेंज है हम सिर्फ उसी का ही कैलकुलेट कर रहे हैं. तो अगर हम बी की बात करें तो बी का सेलिंग प्राइस अब 2% से रिड्यूस हो जाएगा. जो ऑलरेडी 75 रुपीज था नाउ इट विल बी रिड्यूस बाय 2%. तो रिवाइज सेलिंग प्राइस कितना होगा 73.5 माइनस मटेरियल कॉस्ट इज नाउ इंक्रीजिंग बाय 10%. सो इट विल बी 14 + 10% दैट इज 15.4 माइनस वेजेस कॉस्ट इतना ही रहेगा, वेरिएबल ओवरहेड इतने ही रहेंगे. दिस विल बी द रिवाइज्ड कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट 37.1. दिस इज द कॉन्ट्रीब्यूशन पर यूनिट. सो टोटल
contribution for B or C. अब हम B के कितने units बना रहे हैं? Already जो बना रहे थे 25,000 वो तो बनाएंगे ही, plus 6667 units बना रहे हैं. This is additional. जो originally हम produce कर रहे थे 25,000 उस पे भी हमारा contribution change हो रहा है. Even that will not remain same. तो हमें उसका भी calculation करना पड़ेगा. That means now we are getting this contribution per unit for total 31667 units. 25,000 जो पहले ही बना रहे थे plus 6667. Total 31667 units पे हमें इतना contribution per unit मिल रहा है. So this 11,74,846. थोड़ा बहुत राउंड ऑफ में डिफरेंस हो सकता है. दिस इज द टोटल कॉन्ट्रीब्यूशन फ्रॉम बी इन दिस ऑप्शन. माइनस स्पेसिफिक फिक्स कॉस्ट. स्पेसिफिक फिक्स कॉस्ट हमारे बी का है 4,50,000. सो वील हैव प्रॉफिट fixed cost will increase. Taking it on number of units, right? 18 into 25,000. So we are finding out total. उन्होंने हमें per unit दिया हुआ था. Per unit से total कैसे find करोगे? Multiply 18 into 25,000. तो यहाँ पे number of units भी बढ़ रहे हैं ना. So I was incurring a rent cost of 1,000. I was expecting a capacity of 10 students. So I have calculated an absorption rate of 100 rupees per student. Okay, har ek student se 100 rupees main charge karungi. Now actually, my strength turned out to be 12. Tab bhi rent kitna hoga? 1000 hi hoga na? Although I have calculated this per unit rate and I will multiply this and find out the total cost. Par strength badhne se, quantity badhne se mera ye cost badhega nahi. अगर मुझे क्वेश्चन में ये दो डिटेल दिए हुए हैं, ये वाला डिटेल दिया, ये रेट का डिटेल दिया है, तो इनको मल्टीप्लाई करके मुझे ये फाइंड करना पड़ेगा. पर उसके बाद अगर क्वांटिटी बढ़ेगी तो उससे मेरा ये कॉस्ट नहीं बढ़ेगा. ये हमने क्यों फाइंड किया? उन्होंने नॉर्मल कैपेसिटी के बेसिस पे एब्जॉर्प्शन रेट निकाल के हमें दिया हुआ है, तो हमें उससे टोटल निकालना था. दैट इज वाई हमने उसको नॉर्मल कैपेसिटी से मल्टीप्लाई किया टू फाइंड दैट टोटल. पर टोटल एक बार अगर फाइंड कर लिया तो अब ये चेंज नहीं होगा जब तक क्वेश्चन में नहीं बोलेंगे. सी मैं आपको क्या बोल रही हूँ, मैं आपको बता रही हूँ, नॉर्मली मेरे पास 10 बच्चे आते हैं और मैं हर एक बच्चे से 100 रुपीज रेंट का चार्ज करती हूँ. दिस इज आई एम नॉट मेंशनिंग टू यू, आई हैव गिवन ओनली दिस थिंग टू यू. तुम आप निकाल सकते हो मेरा रेंटल कॉस्ट कितना होगा? 1000 होगा. आपने मल्टीप्लाई किया इसको. अब मैं बोल रही हूँ दिस टाइम ड्यू टू सम स्पेशल एडवर्टाइजमेंट कैंपेन आई हैव गॉट से 15 स्टूडेंट्स. क्या ये कॉस्ट चेंज होगा? आप वहां पे वही चीज बोल रहे हो. ये आपको दिया हुआ है रेट निकाल के. दिस इज द रेट. ये रेट दिया हुआ है कि एक प्रोडक्ट एक यूनिट से हम 18 रुपीज चार्ज कर रहे हैं एंड वी आर प्रोड्यूसिंग 25,000 सच यूनिट्स. नॉर्मली वी आर प्रोड्यूसिंग 25,000 यूनिट्स तब हम 18 रुपीज चार्ज करते हैं. सो यू हैव कैलकुलेटेड टोटल कॉस्ट इतना होगा इसका मतलब, इसलिए आप 18 रुपीज चार्ज करते हो. और कोई डाउट यहां तक? सो स्पेसिफिकली फिक्स कॉस्ट जो बी से रिलेटेड है दैट इज 4,50,000. सो वी कैन कैलकुलेट प्रॉफिट ऑफ बी और सी जो इस ऑप्शन में हमारे लिए बी है. बी का प्रॉफिट विल बी 724,846. इसमें अब हम ऐड कर देंगे प्रॉफिट ऑफ सी जो ओरिजिनली है, द वन विच इज सेम, जिसमें कोई चेंज नहीं आया. सी का ऑलरेडी हमने निकाला था प्रॉफिट है 5,40,000. ये अभी भी इतना ही रहेगा. दैट मींस फर्स्ट वाले ऑप्शन में यू विल बी अर्निंग अ टोटल प्रॉफिट ऑफ 12,64,846.